अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं मटन तहारी, जिसके लिए मुझे चाहिए तेल 5 बड़े चम्मच, 2 बड़ी इलायची, 3 छोटी इलायची, 1 चक्री फूल, 6 से 7 लौंग हैं, 8 से 10 काली मिरी, आधा चम्मच शाही ज़ीरा, आधा चम्मच ज़ीरा, 2 से 3 तेज़पत्ता और 2 इंच दालचीनी टुकड़ा। इन सबको हमने तेल में डालने हैं गरम करने के लिए। जैसे ही क्रैकल हो जाए इसमें हमने डालने हैं 2 बड़े प्याज कटे हुए, इन सबको इसमें डालना है। प्याज को हमने हल्का ब्राउन करना है, प्याज को लाल कर लेना है हमने। प्याज लाल हो जाए, देखिए लाल हो चुकी है। अब हम इसमें डालने हैं, ज़्यादा लाल ना करें, ध्यान रखिए। अब इसमें डालने हैं 3 आलू कटिंग किए हुए धोकर, इसको भी हमने तेल में फ्राई करना है प्याज के साथ। इसमें डालने हैं 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट पिसा हुआ, इसको भी हमने तेल में साथ में भूनना है। इसके बाद हमने 6 से 7 हरी मिर्ची चीरा लगाकर इसमें डालने हैं, इसको भी अच्छे से फ्राई कर लें तेल के साथ में। अब इसमें डालने हैं टमाटर, 4 टमाटर हैं मेरे कटिंग किए हुए, इसको हमने इसमें डालने हैं। थोड़ा इसको भी तेल में भून लें टमाटर को भी। फिर इसमें हमने डाले हमारे ड्राई मसाले, जो है लाल मिर्च पाउडर, तेज़ अपने हिसाब से रखिए। 1.5 चम्मच मेरा लाल मिर्च पाउडर रहेगा, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, और हस्बे ज़ायक़ा नमक रहेगा। चावल के हिसाब से भी आप नमक डाल दीजिए इसी में। और हल्दी, मटन में मैंने हल्दी, अदरक लहसुन नमक डालकर गला चुकी हूँ, तो वो भी ध्यान रखिए आप अपना नमक और हल्दी का। हल्दी तो ठीक है, लेकिन नमक का ज़्यादातर ख़याल रखना पड़ता है। इसमें डाल दिया हमने धनिया, धनिया को भी हमने इसके साथ भून लेना है। अब हम इसमें डालते हैं हमारा गला हुआ मटन। देखिए टमाटर गल चुके हैं। अब मैं डालूँगी इसमें मटन, जो 6 से 7 सीटी ले ली हूँ मैंने। अदरक लहसुन नमक हल्दी डालकर इसको धोकर इसको मैंने कुकर में गला ली थी। अब इसको ढक्कन ढककर 5 से 7 मिनट के लिए हम पकने के लिए रखते हैं। टमाटर हमारे गल जाए, लो हो गए 5 से 7 मिनट। टमाटर हमारे देखते गल चुके, यानी हाँ हमारे टमाटर गल चुके हैं देखिए, और मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है, और हमारे आलू भी लगभग गल चुके हैं। अब हम इसमें डालते हैं हमारा दही, 100 ग्राम दही है, इसको भी आप हल्के हाथ से मिला लीजिए, हमारे आलू टूट ना जाए। देखिए अब इसमें हम डालते हैं हमारे चावल के हिसाब से पानी। अब हम इसको ढक्कन ढककर इसको पकने के लिए रखते हैं। पानी जैसे ही पक जाएगा हम चावल इसको धोकर इसमें डाल देंगे। लो पानी पक रहा है, अब इसमें डालते हैं हमारे सारे चावल। मैंने लगभग 1.25 किलो चावल लिया है, इसको मैंने इसमें डाल चुकी हूँ। अच्छे से हिला लीजिए।
नमक का ध्यान रखिए, नमक अगर कम रहेगा तो आप अपने हिसाब से डालिए। प्लीज़ आप अपने घर में इसको ट्राई करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बताएं कि कमेंट्स में कि आपको ये तहरी कैसी लगी। अब हम इसको देखिए, हमारा जो उबाल जो है आ रहा है, पकने के लिए रखते हैं हम इसको। देखिए पानी लगभग कम हो चुका है। थोड़े सा पानी रखकर इसमें हमने डालने हैं ऊपर से कसूरी मेथी, जो दोनों हाथों में रखकर इसको घिसना है और सारी बारीक बारीक जो काड़ियाँ होती हैं उसको निकाल लेने हैं। सारा पाउडर है उसका निकल के इसमें गिर जाएगा, हाथ में रह जाएंगी काड़ियाँ। कसूरी मेथी को हमने इसमें अच्छे से मिक्स करना है, हल्के हाथ से, चावल टूट ना जाए। हमारी तहरी रेडी है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा चैनल नया है। अल्लाह हाफिज़।